और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। न्यूचड़िया कालू कौवे के घर में किराए पर रहती थी। वो घर एक दरख्त पर बना हुआ था। मम्मा, आपने कालू अंकल को इस घर का किराया दे दिया है? हाँ हाँ मानो, मैंने दे दिया है किराया। वरना तुम्हें तो पता है ना वो कालू कौवा कितना ज़्यादा गुस्से वाला है। अगर थोड़ी सी भी देर हो जाए तो वो कौवा अपने घर से निकलने का बोलता है। बस मैं जल्दी से बड़ा हो जाऊं, फिर देखना मैं आपके लिए बड़ा सा घर बनाऊंगा। फिर आपको इस तरह कालू अंकल की बातें नहीं सुननी पड़ेंगी। बहुत अच्छे। पर मानो मुझे आज मौसम कुछ अच्छा नहीं लग रहा। देखो ना, आसमान पर काले काले बादल छाए हुए हैं। मुझे लगता है रात को बहुत तेज़ बारिश होने वाली है। इसलिए मैं खाना भी ले आती हूँ। ठीक है, आप जाओ, पर हाँ जल्दी वापस आ जाना। फिर मिन्नू चिड़िया खाना लेने चली जाती है। और दूसरे गांव में कालू कौवा मासी के घर में सुकून से रहता था। काम चोर आलसी कौवे, मैंने तो सोचा था तुम्हें यहाँ बुलाकर किसी काम पर लगा दूंगा। तूने तो मेरे घर का सारा खाना ही ख़त्म कर दिया। भाई मुझे माफ़ कर दें, मैं कल से काम करना शुरू कर दूंगा। हाँ भाई, आप माफ़ कर दें कालू जी को, मैं समझाऊंगी इनको। आप हमें घर से मत निकालिए। हम कहाँ जाएंगे रानी, तुम मेरी बहन हो, इसलिए अब तक मैंने तुम्हें जगह दी हुई थी। पर अब वक्त बहुत हो चुका, मैं इस आलसी कौवे को अपने घर में नहीं रख सकता। फिर रानी कौवे का भाई कौवा और रानी को घर से बाहर निकाल देता है। क्या ऐसे होते हैं भाई? देखो तो, अपनी बहन और उसके शोहर को घर से बाहर निकाल दिया। बस बहुत हो चुका रानी, आज के बाद तुम अपने भाई से कोई भी ताल्लुक नहीं रखोगे। बस करें, मैं सब जानती हूँ। भाई के घर पर रहकर आपने उनका कितना नुकसान किया है, और अब आप आलसी हो गए हो। अच्छा अच्छा, तुम गुस्सा क्यों कर रही हो? मैं तो ऐसे ही कह रहा था। पर रानी, हम रात को कहाँ जाएंगे? हमारे पास तो कोई घर नहीं है। चलें, हम अपने जंगल चलते हैं। कालू कौवा और रानी कौवी अपने जंगल चले जाते हैं। जी कालू जी, अपने जंगल में तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है। अब क्या करें, इतनी तेज़ बारिश में हम कहाँ रहेंगे? हमारा अपना घर है ना उस जंगल में, जो हमने मिन्नू चिड़िया को किराए पर दिया हुआ है। चलो उसी घर में चलते हैं। और फिर कालू कौवा घर का दरवाज़ा बजाता है। खोलो खोलो मिन्नू चिड़िया, मैं उस घर का मालिक कौवा हूँ। मिन्नू चिड़िया दरवाज़ा खोलते हैं तो कालू कौवा और रानी कौवी घर के अंदर आ जाते हैं। अरे कालू कौवे, इतनी रात को और इतनी बारिश में मैंने तुम्हें किराया दे दिया था। चलो चलो मिन्नू चिड़िया, जल्दी से अब मेरा घर खाली कर दो। मैं रहूँगा इस घर में। हम इस महीने का पूरा किराया आपको दे दिया है। अब जब पूरा महीना ख़त्म होगा तब भाई हम इस घर को खाली करेंगे। बात तो गलत है, अब तुम यहाँ से चले जाओ। नहीं नहीं, घर तो तुम दोनों को अभी खाली करना पड़ेगा। निकलते हो या फिर बाहर निकालो अपने घर से। नहीं निकलते हम भी, देखता हूँ आप क्या करो लोगे। कालू कौवा मानो चिड़ा की बात सुनकर बहुत गुस्सा में आ जाता है, और मानो चिड़ा को बाई दरख्त से नीचे गिरा देता है। मानो चिड़ा छोटा होता है और उड़ भी नहीं सकता, और वो ज़मीन पर गिरकर मर जाता है। अरे मानो चिड़ा, उठ जाओ उठ जाओ। मानो मिन्नू चिड़िया, अगर तुम्हें भी अपनी जान प्यारी है तो तू यहाँ से चली जाओ। मिन्नू चिड़िया वहाँ से चली जाती है। इस तरह कई दिन बीत जाते हैं, और बारिश के साथ आंधी भी शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से कालू कौवे का घर तेज हवा की वजह से दरख्त से हिलने लगता है। कालू जी, हमारा घर आंधी की वजह से हिल रहा है, ये तो आलसी हो गया है। फिर रानी कौवी वहाँ से उड़ जाती है, और वो घर दरख्त से ज़मीन पर गिर जाता है। कालू कौवा घर के नीचे दब जाता है। बचाओ बचाओ मुझे मिन्नू चिड़िया, बचाओ जाओ मुझे प्लीज़। मिन्नू चिड़िया को उस पर दया नहीं आती, क्योंकि उसने उसके बेटों को मारा था। तभी कालू कौवा दब कर मर जाता है, और कालू कौवे को उसके किए की सज़ा मिल जाती है। फिर मिन्नू चिड़िया खुशी से रहने लगती है। यारे दोस्तों, इस कहानी से ये सबक मिलता है कि आप जैसा करोगे वैसा ही भरोगे।